Can we have a big round of applause? Can we have a big round of applause for Vishesh and Vikas from Kesum? Hello. Hello. अरे MD2 के है या भी नहीं? MD1? MD2 भी है। Hello. So guys, are you ready? No. Okay, so let's start. सही दिलबर, ये दिल को भी समझा लिया हमने। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता।
से जो मैंने करी है, तू जो मिला तो सही है। दुनिया मेरी हमदम हो, आसमां मिला ज़मीन को मेरे, आधे आधे पूरे हैं हम। तेरे नाम से मेरी जिंदगी लिख दी मेरे हमदम। सीखा मैंने जीना जीना कैसे जीना, सीखा मैंने जीना मेरे हमदम। सीखा मैंने जीना जीना कैसे जीना, सीखा जीना तेरे बिना हमदम। मैनू तेरा प्यार चाहिए, रख दौलतां तेरिया कोले। मैं तेरे बिना कुछ भी नहीं, मेरी सौ सजना दे मेरे को। कुछ तो मुझ में कमी थी, कुछ थी तेरी खामियां। जिंदा होके मरे हैं तेरी मेहरबानियां। ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ, एक दूसरे की कर रहे हैं हम क्यों बदनामियां। कुछ तो मुझ में कमी थी, कुछ थी मेरी खामियां। Okay, this song, the next song, I was thinking to sing from the last 1 year, so today I thought I should include this. It's मेरे पहचानते ही नहीं अब लोग तन्हा मुझे, मेरी निगाहों में भी है ढूंढते वो तुझे। पहचानते ही नहीं अब लोग तन्हा मुझे, मेरी निगाहों में भी है ढूंढते वो तुझे। हर सफर हर जगह हाँ वही बन गए तुम, मेरे आसमान मेरी जमीन बन गए। हाँ जमीन बन गए तुम, मेरे आसमान मेरी जमीन बन गए। लास्ट सॉन्ग ये भी थोड़ा रोमांटिक ही है, तो सुन लो। भाई को लगता है प्यार व्यार हो गया क्या? पहले से मोहन मैम लगता है वो कुछ कहना चाहती है। क्या भाई प्लेसमेंट करने गया था और साथ में और क्या क्या किया? हम मेरे हम
चल थैंक यू